नमस्कार यूट्यूब फैमिली। आई एम डॉक्टर ज्योति। तो स्वागत है आपका मेरे चैनल पे @ड्रीमी जोत। तो जैसे कि आपके साथ हम लोग अपनी इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, ये चैनल किस लिए बनाया गया ताकि आप तक जो है वो हेल्थ के संबंधी जानकारी जाए, जिससे कि लोग जो है अपना इनिशियल स्टेजेस पे, प्राइमरी स्टेजेस पे अपनी देखभाल कर सके और उनको ज़्यादा डॉक्टरों के पास जाने की ज़रूरत ना पड़े। क्योंकि क्या है, आयुर्वेद का जो मुख्य कर्तव्य है या सिद्धांत है वो यही है कि रोगों से दूर रहा जाए और स्वास्थ्य की जो है वो रक्षा की जाए। तो उसके लिए आपका आज का जो हमारा टॉपिक है, वो हमारा टॉपिक क्या है, ड्राई कफ। ये क्यों होती है और कैसे इसको हम बचाव कर सकते हैं घर में, जैसे हमारे किचन में जो चीज़ें अवेलेबल है उससे हम कैसे जो है वो इनिशियल स्टेजेस में, शुरुआत में जो है अपना केयर कर सकते हैं, जिससे कि आगे जो है दिक्कत बढ़े ना। जैसा कि मैं आपको आज के हिसाब से बताना चाहूँगी, अभी जो मौसम चल रहा है वो वसंत ऋतु चल रही है। वसंत ऋतु में क्या होता है कि सूर्य की जो किरणें हैं वो तेज़ हो जाती हैं, उससे हमारा जो शरीर का नेचुरल कफ है जो शरीर को धारण करता है, जो हमारी इम्यूनिटी को बनाए रखता है ना, तो वो पिघलना शुरू हो जाता है। जब वो सूरज की किरणों से कफ जो है पिघलता है, तो हमारे गलत खान पीन के जो तरीके हैं, आजकल जो लाइफस्टाइल है, जंक फूड खाना, तला खाना है ना, तो ज़्यादा बिस्किट वगैरह वाले मैदे वाले पदार्थ खाने, उससे क्या होता है, वो हमारी जो कफ का जो प्राकृत साइकिल है उसमें वो बाधा उत्पन्न करते हैं, जिससे कि हमें श्वास के संबंधी, जैसे कि कईयों को अस्थमा की दिक्कत है, कईयों को फेफड़ों में कमज़ोरी है तो उसकी वजह से दिक्कत है। तो वो दिक्कत एकदम से नहीं आती है, हम सेहत को जो है वो कमाते हैं बचपन से। और वो कैसे कमाई जाएगी सेहत, खान पीन अच्छा करके, मौसम के हिसाब से अच्छा तरह से फॉलो करके। तो अभी वसंत में मैंने आपको बताया कि कफ जो है वो बढ़ता है, पिघलता है, जिससे हमें क्या होता है, खांसी वगैरह, श्वास के संबंधी जो है बीमारियां देखने में मिलती हैं। तो अभी क्या कर सकते हैं, अगर किसी को शुरुआती दौर में गला खराब हो, जैसे आजकल पेशेंट्स भी आते हैं हमारे पास, उनके गले में इरिटेशन होती है, खरखराहट होती है ना, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं गले खराब के लिए, जैसे हमारे घरों में मुलेठी तो होती है आम, है ना, तो मुलेठी का जो गुण है वो गले को आराम देने वाला है, स्मूथ सूदिंग करने वाला है ना। और एक हमारे घर में जो हम मसालों में भी यूज़ करते हैं, हल्दी। हल्दी का सबको पता ही है कि एंटी इन्फ्लेमेटरी काम है और वो इम्यूनिटी को भी के लिए भी बहुत अच्छा काम करती है। तो हम क्या कर सकते हैं घर में अपने गले के लिए, अगर गले में सूजन है, दुखता है, खरखराहट है, तो मुलेठी आधा चम्मच हल्दी, ऐसा 2 गिलास पानी में डालकर हम उबाल के काढ़ा बनाकर उसके गरारे कर सकते हैं, है ना, सुबह शाम। तो उससे क्या होगा, हमारे गले में जो ड्राइनेस है वो कम हो जाएगी और हमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ठीक है। तो अब आता है कि कईयों का शुरुआत में गला खराब हुआ, ज़ुकाम हुआ, उसके बाद वो खांसी में बदल जाता है। तो खांसी में क्या होता है, लोग और ज़्यादा शहद लेते हैं सूखी खांसी में। अभी शहद जो है वो रेशा जो होता है, कफ होता है, उसको कम करने वाला होता है। अगर किसी को सूखी खांसी है तो उसमें वो अगर शहद लेंगे तो वो और बढ़ जाती है। तो लोगों को इतना इन्फॉर्मेशन नहीं है। बीइंग डॉक्टर, तो हमारा ये फ़र्ज़ बनता है हम लोगों को सही गाइड करें कि क्या करना चाहिए, है ना। तो सूखी खांसी में हमने शहद नहीं यूज़ करना, हमें ऐसी चीज़ यूज़ करनी है जो ड्राइनेस को कम करे और खांसी का जो हमारी दिक्कत है उसको भी ठीक करे। तो उसके लिए हमारे घर में क्या उपलब्ध है, किचन में हमारे पास एक तो शूंठ है, सूखी अदरक का पाउडर, और मुलेठी है, और एक हमारी काली किशमिश होती है जिसको ब्लैक रेजिन्स कहते हैं, वो भी हमें इजीली मिल जाती है। तो क्या करना चाहिए, हमें थोड़ी सी, जो हमारे घर में चम्मच रहता है, घर का चम्मच, उसका चौथा चम्मच सूंठ का जो ड्राई जिंजर पाउडर है, और 1/4 ही मुलेठी पाउडर, इसमें हमने मिश्री डालनी है 1/4। ठीक है। ये तीनों चीज़ें मिलानी है, किसमें, जो हमारी काली सोगी होती है, किशमिश होती है, उसको भिगो के रखना हमने। 15 जो सोगी है काली किशमिश को भिगोना है 2 कप पानी में। अब क्या करना, उसको 2-3 घंटे के लिए भिगो के रखना है, फिर उसको काढ़ा बनाना है उबाल कर, और वो अच्छे से मैश कर देनी है उसके बीच में किशमिश। अब उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना, जो भी उसका एक्टिव निकल जाएगा पानी में, है ना। अब उसका 1 चम्मच जो है वो काली किशमिश के पानी के साथ शुंठ पाउडर और मुलेठी पाउडर और मिश्री डाल के ऐसे चाट लेना सुबह शाम खाने के बाद।
तो इस ये करने से आपकी खांसी बहुत जल्दी ड्राई कफ जो है उसमें आराम होगा, इरिटेशन भी नहीं होगी। ठीक है, ये तो हमारा हो गया आम लोगों के लिए जो हमारे एडल्ट्स हैं। अब बात करते हैं ओल्ड एज में कैसे। ओल्ड एज में भी हमारा जो है वात प्रकोप होता है, तो डिजनरेशन ज़्यादा रहती है। उनके केसेस में ड्राई कफ में हमें थोड़ा सा आगे उनको अभ्यंग करने की ज़रूरत है, मतलब शरीर पर ऑयलिंग करना ज़रूरी है। तो क्या कर सकते हैं, तिलों का तेल जो है वो बेस्ट होता है। तिलों के तेल में हम सेंधा नमक डालकर उसको थोड़ा ल्यूक वार्म करके वो अपने चेस्ट पर लगा सकते हैं। अगर कोई ओल्ड पीपल है हमारे घर में जिनको गले में ऐसे दिक्कत है या फिर सूखी खांसी है, वो लगाकर ऑयल उनको आराम होगा सूखी खांसी में। क्योंकि देखो ड्राई कफ में हमारा कैसा होगा, ड्राइनेस बढ़ेगी, ड्राइनेस बढ़ेगी तो वात बढ़ेगा, और वात की जो ट्रीटमेंट है वो तेल लगाना, सेक देना है ना। तो अगर हम कोसा करके तेल लगाएंगे तो वो सेक भी हो जाएगा और तेल का काम भी पूरा हो जाएगा, और चैनल्स जो है उनकी ड्राइनेस जो है वो कम हो जाएगी। तो इस तरह से हमारी जो ड्राई कफ है उसमें आराम हो जाएगा। अब ये जो आपको बताई गई चीज़ें हैं ये जनरल चीज़ें हैं, आपको शुरू में फॉलो करनी है। लेकिन आपका अगर स्टेज इससे ज़्यादा बिगड़ जाती है तो मैं कहूँगी आप ज़रूर किसी डॉक्टर के पास या आयुर्वेदिक डॉक्टर जो भी अवेलेबिलिटी है उनके पास जाके आपने अपना गाइडेंस लेनी है और उसके अकॉर्डिंग चलना है। ये जनरल इन्फॉर्मेशन है क्योंकि हमारे आयुर्वेद में अलग तरह से प्रकृति बताई है, तो उसके हिसाब से भी हमें खाना पीना बताना पड़ता है पेशेंट को। ड्राई कफ में हमें क्या चीज़ें हैं जो नहीं खानी चाहिए, जैसे कि लोग अभी बेसन खाते हैं, बेसन की भी ड्राइनेस करता है ना। मैदा खाते हैं, ब्रेड खाते हैं, बिस्किट्स खाते हैं, तो ये चीज़ें हमें ड्राई कफ में अवॉइड करनी है। आशा करती हूँ आपको मेरी इन्फॉर्मेशन जो है वो अच्छी लगी हो, और ऐसे ही और जानकारी के लिए सेहत के संबंधी हमारे चैनल को आप लाइक, फॉलो, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सब्सक्राइब करने के लिए @ड्रीमज्योत जो हमारे चैनल का नाम है कीजिए, और बेल आइकन पे प्रेस कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों परिवार के साथ, और लाइक कीजिए। थैंक यू। मिलेंगे अगले सत्र में नेक्स्ट वीडियो बनाकर आपको और ऐसे इन्फॉर्मेशन देंगे। थैंक यू।